अस्सलाम वालेकुम। आज मैंने बनाई है कोल्ड फ्लू कफ और सोर थ्रोट के लिए घर में दवाई। नज़ला ज़ुकाम बच्चों को नॉर्मली मौसम चेंज होने के साथ शुरू हो जाता है, तो उसके लिए मैंने ये घर में मेडिसिन बनाई है। इतनी इफ़ेक्टिव है ये कि आप बाज़ार की दवाई को खाना भूल जाएंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ कौन कौन सी चीज़ें हमें इसके लिए चाहिए। जो चीज़ें हमें चाहिए मैंने यहाँ तैयार कर ली हैं। आधा कप मुझे पानी चाहिए होगा। यहाँ जो चीज़ें हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ग्राउंड जिंजर है या सुंड भी जिसे कहते हैं, वो मैंने यहाँ लिया है 1 छोटी चम्मच। हल्दी मुझे चाहिए होगी 1 छोटी चम्मच। साथ मुझे चाहिए ज़ीरा, आधी छोटी चम्मच चाहिए, क्योंकि ज़ीरा गर्म होता है तो मैं आधी छोटी चम्मच डालूँगी। साथ में मुझे चाहिए कलौंजी, ये 1 छोटी चम्मच मुझे चाहिए। साथ में मैंने डाले हैं सौंफ 1 छोटी चम्मच। साथ में मैंने डाला है सिनेमन या दालचीनी का पाउडर 1 छोटी चम्मच। 3 से 4 इलायचियाँ मैं डालूँगी, सब्ज़ इलायची। और अजवाइन में डालूँगी 1 छोटी चम्मच। ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमने आधा कप पानी में डाल के उबालना है। तो मैंने यहाँ पानी रेडी कर लिया है, मैं ये इनके अंदर डालूँगी। सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे पैन में डाल ली हैं। यहाँ पे मैं आग जला लूँगी और इसको जब उबाल आना शुरू हो जाएगा मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी पहले। जब इसको उबाल आना शुरू हो जाएगा तो हम आग जो है वो हल्की कर लेंगे और 1 से 1.5 मिनट तक के लिए इसको दम पे हम पकाएंगे, ताकि जितनी भी चीज़ें हमने इसके अंदर डाली हैं उसका सारा जो रस है वो पानी के अंदर चला जाए। तो आधा कप पानी के अंदर मैंने इसको डाला है और मैं इसको मिक्स कर रही हूँ अच्छे से। और सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें से ज़्यादातर चीज़ें हमारे किचन में पहले से मौजूद होती हैं, सो ये हमें बाज़ार से ख़रीदने की ज़रूरत नहीं। अगर एक दो चीज़ कम भी हो जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये ज़रूर बनाएं। यहाँ पे इसे उबाल आना शुरू हो गया है। मैं आग आहिस्ता कर दूँगी और इसे 1 से 1.5 मिनट के लिए दम पे रहने दूँगी। ये सुबह के टाइम हमने 2 छोटी चम्मच लेना है और पानी और सीड दोनों चीज़ें हमने लेनी है। पानी पी लेना है और इसका, और जो सीड्स है वो चबा के हमने खा लेने हैं। इसी तरह रात को भी हमने 2 छोटी चमचे लेनी है। अगर आपसे खाने ना हो तो इसको चाय के अंदर डाल लें। मेरी दवाई यहाँ पे तैयार हो गई है। ये जो छोटी चम्मच मैंने यहाँ पे रखी है, ये 2 छोटी चम्मच आपने सुबह और 2 छोटी चम्मच आपने रात को लेना है। आप पहले दिन इसको खाएंगे तो आपको पहले दिन में ही असर नज़र आना शुरू हो जाएगा। इसको आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, बाहर वर्कटॉप पे कवर करके भी रख सकते हैं 4 से 5 दिन के लिए। ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।